Hello everyone, welcome back to Decode UPSC. In this video, we are going to discuss about modern history strategy. You can easily finish modern history through one source in only 1 week if you do it right. And that one source is of course Spectrum by Rajiv Ahir. Iske baad hamare dimag mein question aata hai, why we are reading Spectrum? What is the reason behind that? So, sabse pehla reason hai that most of the aspirants are reading it. So if question comes from this source in your prelims examination and you didn't read it, so you are not able to do it, and then you will be behind from all those aspirants jinhone ye read karaya aur jinka ye question sahi hoga, and plus 2 ka margin in real exam will create a major difference. Second, mains ka bhi ये 70-80% तक का सिलेबस कंप्लीट कर लेती है. सो इवन सम क्वेश्चंस कम्स इन इनडायरेक्ट वे, सो यू विल बी एबल टू अप्लाई दिस नॉलेज विच यू हैव गेन्ड थ्रू रीडिंग दिस बुक, एंड अपना थोड़ा सा दिमाग लगा के यू विल बी एबल टू अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चंस फ्रॉम मॉडर्न हिस्ट्री इन मेंस. इवन इन प्रीलिम्स 60-70% ऑफ योर क्वेश्चंस विल बी डूएबल फ्रॉम दिस रिसोर्स. But for 1 or 2 questions, जो कि bouncer होते हैं, उसके लिए you don't have to follow a new book, which is 700 to 800 pages bulky. So this is not advisable, because उसका time बहुत consume होगा और उतना output नहीं आएगा. Third, it is easy to read and easy to revise. If you follow any other book, that is very difficult to revise multiple times, and in prelims revision is the key, so it is easily revisable. Fourth, Spectrum apne aap mein hi notes ki form mein likhi hui hai, so when you read it, it's already a ready made notes, so you don't have to put so much extra effort to extract the information and make your own notes if you don't have that much time. So you can highlight the important facts and you can just read them in your third or fourth reading, that is fair enough. Then there comes a question that how to complete Rajiv Ahir Spectrum in a 1 week. So for that, first of all, we need to prioritize important chapters. It's not that ki usme jitne chapters hain we have to complete all of them, that's not the case. And first of all, we need to prioritize ki which chapters we need to complete first, and then we go back to those chapters जहाँ से questions कम आते हैं और जिन्हें याद करना ज़्यादा मुश्किल है. Then revision, how to revise, क्योंकि revision is the key for prelims, so we have to find कि how we can revise efficiently, how can we use our active recall technique or our PYQs or MCQs to revise it, mock test, how can we revise for mains. अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बताऊं, फॉर मेंस आई हैव माय नोट्स 12-13 पेजेस, सो मेंस का मेरे को इशू नहीं है. बट फॉर प्रीलिम्स आई हैव रिटन इन द बुक इटसेल्फ, आई शो यू इन दिस वीडियो इटसेल्फ व्हाट विल बी द प्रायोरिटी ऑर्डर टू रीड द स्पेक्ट्रम. फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये देखना पड़ेगा कि किस सेक्शन से नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, सो वी हैव टू रीड दैट सेक्शन फर्स्ट एंड we try to memorize it as much as we can, so we don't do blunders in those sections, kyunki wahan se questions aate hi aate hain. So first jo section hai wo hai tribal revolt, peasant revolts, 1857 revolt and social religious reforms. If you will look at the PYQs, you will see ki is section se har saal questions aate hi aate hain, like उलगुलान रिवॉल्ट आया था, एंड देन सोशल रिलीजियस रिफॉर्म से भी क्वेश्चन था जिसमें बैतून स्कूल 35 गर्ल्स स्कूल खोलने के बारे में था, एंड दैट आंसर वो ईश्वर चंद विद्यासागर. सो इस सेक्शन से क्वेश्चंस आते हैं, सो यू हैव टू पुट स्ट्रेस ऑन दीज चैप्टर्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू कम्प्लीट योर रिवॉल्ट्स एंड देन सोशल रिलीजियस रिफॉर्म्स, उसके बाद आप नेशनल मूवमेंट पर आइए एंड देन नेशनल मूवमेंट को कम्प्लीट करिए, क्योंकि नेशनल मूवमेंट ना स्टोरी की फॉर्म में है, तो आपको सीरियल वाइज टाइमलाइन याद हो जाएंगे कि कब क्या हुआ, लाइक दिल्ली मैनिफेस्टो,
गांधी इरविन पैक्ट, वो टाइमलाइन याद हो जाएगी आपको, क्योंकि कई बार ना क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर भी पूछ लेते हैं। देन उसके बाद जो चैप्टर्स आते हैं वो हैं चेंजेस मेड बाय ब्रिटिशर्स आफ्टर दे मतलब स्टार्टेड देयर रूलिंग एंड टिल इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया, जो चेंजेस उन्होंने किए इन एजुकेशन, मीडिया, न्यूज़पेपर, लीगल, पुलिस रिफॉर्म्स, सिविल रिफॉर्म्स और लैंड रिफॉर्म्स, जो चेंजेस इन्होंने किए थे, जो इनकी पॉलिसीज थी उनके बारे में, क्योंकि वहाँ से वन लाइनर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं फैक्ट्स, सो यू हैव टू रीड देम। उसके अलावा कुछ चैप्टर्स हैं जो बिफोर 1857 के हैं, जिसमें एंग्लो मराठा वॉर या फिर एंग्लो मैसूर वॉर, डिफरेंट ट्रीटीज़, एंग्लो फ्रेंच वॉर, अदर यूरोपियन पावर्स। सो ये जो चैप्टर्स हैं ये बहुत लेंदी हैं एंड इनमें से मतलब क्वेश्चंस आते हैं बट चांसेस कम होते हैं, सो यू कैन रीड देम इन लास्ट पार्ट ऑफ योर मतलब कंप्लीशन ऑफ दिस बुक। सो आप इस वाले पोर्शन को लास्ट में टैकल कर सकते हो, सो उतना ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं होगा, बट दीज टू सेक्शंस आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट, सो यू नीड टू फिनिश दीज सेक्शंस बिफोर हैंड, और यहाँ इस वाले पार्ट को आप लास्ट में टैकल कर सकते हो। आई शो यू कि हाउ आई यूज टू रीड मॉडर्न हिस्ट्री स्पेक्ट्रम एंड हाउ आई वॉज एबल टू कम्प्लीट इट विद इन वन वीक। सो ये चैप्टर है रिफॉर्म मूवमेंट से, और इसके बाद मैं वीडियो में ये भी बताऊंगा कि कौन कौन से चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं और कौन कौन से चैप्टर्स आपको स्किप कर देने हैं, वो हाइलाइटेड इंडेक्स आई शेयर विद यू गाइस। इस चैप्टर में मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने कैसे रीड किया था। फर्स्ट आता है फैक्टर्स गिविंग राइज टू डिज़ायर फॉर रिफॉर्म। अब इसमें मुझे अब पहली रीडिंग में व्हाट आई यूज टू डू, आई रीड ऑल द सेंटेंसेस, ऑल द पैराग्राफ्स, ऑल द पॉइंट्स वर्ड टू वर्ड, लाइन बाय लाइन। पहली रीडिंग में मैं कुछ नहीं करता, मैं सिर्फ रीड करता हूँ पहले वर्ड से लेके आखिरी वर्ड तक चैप्टर तक। आई डोंट हाईलाइट एनीथिंग, आई डोंट डू एनीथिंग, आई डोंट इवन यू नो पिक अप माय पेन। फर्स्ट रीडिंग, फिर सेकंड रीडिंग जैसे ही मेरी होती है आफ्टर माय फर्स्ट रीडिंग, तो मुझे एग्जैक्टली पता होता है कि क्या मुझे हाईलाइट करना है, क्या नहीं करना। सो इन दिस चैप्टर फर्स्ट रीडिंग में मैंने पूरा पढ़ा एंड देन सेकंड रीडिंग में व्हाट आई स्टार्टेड हाईलाइटिंग। तो पहले व्हाट आई डिड, आई वेंट टू एंड ऑफ द चैप्टर, जस्ट अ सेकेंड, एंड आई रेड द समरी फर्स्ट। पहले ना आके समरी पढ़ लो, कुछ मत पढ़ो, पहले समरी पढ़ लो। एंड समरी पढ़ने से एक फ़ायदा होता है, आपको थोड़ा आइडिया लग जाता है कि इस चैप्टर में क्या क्या बातें होने वाली हैं। तो इफ़ यू आर मतलब बेसिक आइडिया लग गया ना, अब आप वापस जाके पढ़ना तो थोड़ा बहुत आपको पता होगा कि वॉट यू आर गोइंग टू रीड। इससे एक माइंड में ना मतलब आइडिया लग जाता है कि चैप्टर में हम क्या डील करने वाले हैं। सो दैट इज़ काइंड ऑफ एब्स्ट्रैक्ट, पूरे चैप्टर का एक ब्लूप्रिंट आपको ऑलरेडी मिल चुका है। सो अब इसके बाद हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। पहली रीडिंग में लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं एंड दिस इज़ माय सेकंड रीडिंग बिकॉज आई हाईलाइटेड दो सेक्शंस। तो फैक्टर्स क्या थे जिनकी वजह से रिफॉर्म स्टार्ट हुआ, जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म्स थे? एक रीज़न तो ये था कि एनलाइटन सेक्शन थे इंडियन सोसाइटी के, जिनका विजन जो था वो काफ़ी मॉडर्न हो गया था, जो कि ऑफ कोर्स मिडिल क्लास सेक्शन, एजुकेटेड मिडिल क्लास था। तो फर्स्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर था इम्पैक्ट ऑफ ब्रिटिश रूल, द प्रेजेंस ऑफ कलोनियल गवर्नमेंट ऑन इंडियन सॉइल। देन सेकेंड थिंग कम्स कि सोशल कंडीशन। अब उस टाइम पे हमें पता था रिलीजियस एंड सोशल इल्स थे, वो क्या क्या थे? आइडोलेट्री, पॉलिथिज्म, मोनोपोली ऑफ स्क्रिप्चर नॉलेज। अब जो चीज़ मैंने हाईलाइट कर रखी है और जो मैंने साइड में लिख रखा है, तो सेकंड रीडिंग के बाद अपनी हर रीडिंग में मैं सिर्फ इस चीज़ को ही रीड करूँगा, मैं ईच एंड एवरी वर्ड को रीड नहीं करने वाला। एंड मोस्टली व्हाट आई डू फ्रॉम माय थर्ड रीडिंग, मैं सिर्फ इस बुक पे लिखा हुआ ही जो मैंने खुद लिखा है सिर्फ मैं वही रीड करूँगा, उसके अलावा मैं इवन हाईलाइटेड सेक्शन भी रीड नहीं करूँगा, क्योंकि हर चैप्टर्स में कुछ फैक्ट्स होते हैं। उन फैक्ट्स को व्हाट आई यूज़ टू डू कि मैं एक नोटबुक लेता हूँ पतली सी, उसमें लिख लेता हूँ सिर्फ फैक्ट्स, जो डाटा है जो मुझे सिर्फ रटना है। सो फैक्ट्स वहाँ से, एंड दो तीन रीडिंग के बाद ना आपको पूरा स्टोरी लाइनअप याद हो जाता है, सो दैट इज़ देयर। एंड कुछ जो इंपॉर्टेंट बुलेट पॉइंट्स होते हैं, जो रीजंस या फिर फैक्टर्स होते हैं, वो मैं साइड में लिख लेता हूँ, सो आई जस्ट रीड देम।
जैसे कुछ चीज़ें हैं कि स्टेटमेंट्स डायरेक्ट पूछ लेते हैं, जैसे राजा राम मोहन राय ने कहा था कि सती इज़ अ मर्डर अकॉर्डिंग टू एवरी शास्त्रा, तो अगर ये स्टेटमेंट आ गई कि किसने बोला है तो मुझे पता होना चाहिए कि राजा राम मोहन राय ने बोला, तो इट्स अ फैक्ट, यू कांट डू एनीथिंग अबाउट इट। उसके बाद सेकंड रीज़न है डिप्रेसिंग पोजीशन ऑफ वुमेन। वुमेन में क्या था, वही चाइल्ड मैरिजेस, पॉलीगामी एंड पर्दा सिस्टम। देन देयर वाज कास्ट इशू विच इंडियन सोसाइटी वाज सफरिंग फ्रॉम, की सेग्रीगेशन थी हायरार्की के बेसिस पे, एंड ये सिर्फ हिंदूज में नहीं था, ये मुस्लिम्स, क्रिश्चियन, सिख सब में ही था। देन अपोजिशन टू वेस्टर्न कल्चर, कि क्योंकि अब वेस्टर्न कल्चर इंडियंस को डिवाइड करने की कोशिश कर रहा था और अपने जो कल्चर है उसको डोमिनेंट कल्चर बताने की कोशिश कर रहा था, तो दैट्स वाई इंडियन अपोज देम। एंड देन देयर वाज न्यू अवेयरनेस अमंग एनलाइटन इंडियंस कि हम कुछ मतलब हैंडफुल ऑफ फॉरनर्स के सामने झुक गए, एंड मतलब दे आर रूलिंग ऑन अस, जस्ट हैंडफुल ऑफ फॉरनर्स, तो उन्हें ये समझ में आया कि दिस इज़ ड्यू टू आर इंटरनल वीकनेस नॉट बिकॉज ऑफ देयर स्ट्रेंथ। सो यू सी दैट्स हाउ आई राइट थिंग्स एंड दैट्स हाउ आई हाईलाइट सोशल। एंड अब यह आया कि रिफॉर्म का बेस क्या था, तो मिडिल क्लास था, तो सोशल बेस क्या था, मिडिल क्लास, जो कि थे एजुकेटेड इंटेलेक्चुअल्स, जो कि वेस्टर्न एजुकेटेड इंटेलेक्चुअल्स थे, तो वो मैंने लिख लिया कि हमारा बेस था ये। दूसरा क्राइटेरिया क्या था रिफॉर्म का, रैशनलिज्म, रिलीजियस यूनिवर्सलिज्म, ह्यूमनिज्म, ये तीन फैक्टर्स थे जिनके बेसिस पे वो जो हम प्रमोट करना चाह रहे थे थ्रू दी सोशो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स। अब इसी दौरान इन इंटेलेक्चुअल क्राइटेरियाज़ में कुछ इंपॉर्टेंट जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे उन्होंने मतलब रिफॉर्मर्स ने कुछ चीज़ें बोली थी, जैसे कि अक्षय कुमार दत्त का था कि मेडिकल ओपिनियन दिया था उन्होंने कि चाइल्ड मैरिजेस क्यों नहीं होनी चाहिए, मतलब ही गेव द साइंटिफिक रीज़न। तो अगर ये क्वेश्चन आ जाता है कि विच पर्सन गेव द मेडिकल रीज़न टू सपोर्ट हिज व्यूज़ अगेंस्ट चाइल्ड मैरिजेस, तो ये फैक्ट है, इसको आपको याद करना है, तो मतलब देर इज़ नॉट सम लॉजिक इन इट, सो यू हैव टू राइट इट एंड यू हैव टू मेमोराइज इट। स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि रिलीजन पे भी सेम मेथड अप्लाई होना चाहिए जो कि हम साइंस में अप्लाई करते हैं रैशनलिज्म का एंड इन्वेस्टिगेशन का। तो इस तरीके की चीज़ें हैं जो कि हाईलाइटेड है सिर्फ, नॉट अदर देन दैट आई डिडंट हाईलाइट एनीथिंग। देन ये था टू स्ट्रीम्स, ब्रह्मो समाज एंड रिफॉर्मिस्ट एंड रिवाइवलिस्ट मूवमेंट थे, उन दोनों में डिफरेंस क्या था, ये अगर आपने दो तीन बार पढ़ा होगा तो यू डोंट हैव टू हाईलाइट एनीथिंग इन दैट। फिर डायरेक्शन क्या था सोशल रिफॉर्म का, किस डायरेक्शन में इट वॉज गोइंग, तो इसका डायरेक्शन यही था कि हम क्या प्रमोट करना चाह रहे थे, हम प्रमोट करना चाहते थे सोशल इक्वालिटी एंड रिमूव सोशल ईविल्स फ्रॉम इंडियन सोसाइटी सच एज अनटचेबिलिटी, जेंडर इनइक्वालिटी। सो इस तरीके की चीज़ें हम हटाना चाहते थे अपनी इंडियन सोसाइटी से, जिसके कारण हम वी वर रूल्ड बाय ब्रिटिशर्स। फाइट फॉर बेटरमेंट ऑफ पोजीशन ऑफ वुमेन, अब वुमेन की फ़ाइट के लिए उनके अगेंस्ट में क्या क्या चीज़ें थी, इफ़ वी आर एबल टू रिकॉल इट, जैसे सती प्रथा था, पर्दा सिस्टम था, अर्ली मैरिजेस था, विडो री मैरिजेस नहीं हो रही थी, एंड इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल डिपेंडेंस ऑन मैन, ये सारी चीज़ें थी जिनकी वजह से वुमेन सफ़र कर रही थी। अब इसके बाद क्या हुआ कि जो हमारे सोशल रिफॉर्मर्स थे उन्होंने इंडिविजुअलिज्म एंड इक्वालिटी की बात करी, जिसमें इक्वालिटी ऑफ वुमेन विद मैन भी शामिल है। उसके बाद कुछ स्टेप्स टेक किए गए हमारे रिफॉर्मर्स के द्वारा, जैसे अबोलिशन ऑफ सती, जो कि राजा राम मोहन राय के इनिशिएटिव के थ्रू जनरल विलियम बेंटिक के गवर्नर जनरल जब वो थे तब बंगाल से इसे 1829 में रिमूव किया गया, एक एक्ट लाके इसे इलीगल किया गया। सो अब हमें ये पता होना चाहिए कि अबोलिशन ऑफ सती जब हुई थी वो उस टाइम गवर्नर जनरल कौन था, तो ये फैक्ट मैंने साइड में लिख लिया है, एंड बाद में मैं सिर्फ इसी फैक्ट को रिवाइज करूँगा, मैं ये हाईलाइटेड पोर्शन नहीं पढ़ूँगा, है ना। तो सबसे पहले ये बंगाल में लागू किया गया, उसके बाद मद्रास और बॉम्बे में किया गया, तो ये फैक्ट हो गया। तो ये पूरा पैराग्राफ सिर्फ ये यहाँ से लेके यहाँ तक का पोर्शन है जो मुझे बाद में देखना है। देन मुझे पता है कि अकबर ने ये कहा था कि सती को फोर्स नहीं किया जाएगा, बट इफ़ समवन वांट्स टू डू इट बाय हर सेल्फ विद हर ओन कंसेंट देन देयर इज़ नो प्रॉब्लम। तो अकबर ने फुल बैन नहीं किया था,
देन फीमेल इन्फेंटिसाइड पे, अब आप ये देख रहे हो कि आप ये देखो साइड में मैंने ये लिख लिया कि कब कौन सा रेगुलेशन आया एंड दैट्स इट, दैट्स ओवर, उसके अलावा नहीं करना मेरे को कुछ भी। देन विडो रीमैरिज, मुझे पता है कि 1856 का एक्ट आया था। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ लिखना भूल गया जो कि था किस गवर्नर जनरल के टाइम पे हुआ था, तो आई गेस 1856 में हमारे डलहौजी थे तो उनके टाइम पे हुआ था ये। तो ईश्वर चंद विद्यासागर का मतलब बहुत बड़ा रोल था इसमें, जो कि प्रिंसिपल ऑफ संस्कृत कॉलेज थे, प्रमोटेड गर्ल्स एजुकेशन, ओपन 35 गर्ल्स स्कूल एंड सेक्रेटरी ऑफ बैतून स्कूल। सो इस तरीके की चीज़ आपको करनी है ताकि जब आप सेकेंड टाइम या थर्ड या फोर्थ टाइम जब आप रिवाइज करें तो यू जस्ट ओनली रीड दिस मच ऑफ रिटर्न सेक्शन विच इज़ रिटन बाई यू, एंड आप मल्टीपल टाइम रिवाइज कर लें, क्योंकि आप मल्टीपल टाइम जो रिविजन है ना वो काम आने वाली है। कितना ज़्यादा आप पढ़ के जा रहे हो दैट नॉट गोइंग टू मैटर अगर आप रिवाइज नहीं कर पा रहे हो। सो अब ये क्या है, ये डिजिटल PDF है, दैट्स वाई आई एम एबल टू राइट इन द साइड मार्जिन ऑफ दिस बुक। बट जो हमारी बुक आती है हैंडी वो काफ़ी स्मॉल होती है एंड उसमें स्पेस नहीं होता इतना। तो उसके लिए व्हाट आई कैन एडवाइज़ यू कि आप ना मतलब एक कोई पतली सी नोटबुक ले लो एंड उसमें आप उस पेज पे कुछ पेजेस पे आप चैप्टर वाइज फैक्ट्स लिख लो सिर्फ, एंड वेन एवर यू आर गोइंग टू रीड दोज चैप्टर्स जस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल वो फैक्ट्स देख लो एंड देन कम टू योर बुक, जस्ट हाईलाइटेड पोर्शन देखो एंड जस्ट ट्राई टू रिकॉल इट कि हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। एंड रिकॉलिंग के लिए अब हम क्या कर सकते हैं उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये इंडेक्स है तो अब मैं आपको बताने वाला था कि कौन कौन से चैप्टर नहीं करने, तो पहला चैप्टर है वो नहीं करना, सेकंड चैप्टर भी नहीं करना, इट्स नॉट रेलिवेंट, बट यूनिट 2 हमें करनी है, उसमें चैप्टर 3, चैप्टर 4, चैप्टर 5, ये चैप्टर 6, चैप्टर 7। अब चैप्टर 7 से पहले जो चैप्टर 5 तक है ना, चैप्टर 5 तक वो आपको लास्ट में करने हैं। आपको पहली रीडिंग में चैप्टर 6 से चालू करना है, चैप्टर 6, चैप्टर 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 तो करना है, क्योंकि इमर्जेंस ऑफ गांधी, गांधी जी के आने के बाद बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि गांधी जी UPSC का फेवरेट टॉपिक है, वो पूछ लेते हैं। देन कम्स नॉन कोऑपरेशन, ये सिंस इंडिपेंडेंस तक तो चलेगा ही चलेगा, एंड देन आफ्टर दैट पोस्ट वॉर इंडिपेंडेंस विद पार्टीशन, देन ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एंड जुडिशियल डेवलपमेंट्स। जब आप ये चैप्टर कर रहे हो ना, चार्टर एक्ट और ये सारी चीज़ें, तो इसको आप लक्ष्मीकांत का फर्स्ट चैप्टर के साथ पढ़िएगा तो ज़्यादा अच्छे से आपको याद हो पाएगा, एंड लक्ष्मीकांत में ये ज़्यादा बेटर तरीके से दे रखा है एज़ कम्पेयर टू यहाँ पे। एंड देन सर्वे, इकोनॉमिक इम्पैक्ट, डेवलपमेंट ऑफ इंडियन प्रेस, एजुकेशन, पीस एंड मूवमेंट, द मूवमेंट ऑफ वर्किंग क्लास। देन यूनिट 10 आपको नहीं करनी है, डोंट डू दैट, इसे मत करिएगा आप। उसके बाद आपको जो सीधा करना है वो करना है अपेंडिसेस, ये आप मिस मत करिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे फैक्ट्स होते हैं जो कि डायरेक्ट पूछ लेते हैं, सो डू इट, है ना। एंड इन चैप्टर्स को याद करने का ना एक इम्पॉर्टेंट तरीका ये है कि आप इंडेक्स खोलिए, आप टॉपिक देखिए, एंड इस टॉपिक में ट्राई टू रिकॉल इट कि आपको कितना कितना याद आ पा रहा है कि वन वे फ्री ट्रेड क्या था, कौन से एक्ट के अंदर था, क्या क्या प्रोविजंस थे, क्या आपको याद आ पा रहे हैं। और जितना आपको याद आ रहा है वो चीज़ जाके वापस से उसे रीड मत करिएगा, जो चीज़ें याद नहीं हो रही हैं सिर्फ उन पॉइंट्स को याद कीजिएगा। ओके, सो थैंक यू गाइज, दैट्स इट फॉर दिस वीडियो, एंड अगर आपका कोई डाउट है तो प्लीज़ पिंग मी इन द कॉमेंट सेक्शन। थैंक यू सो मच।